हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल लेट्स नर्चर आवर माइंड्स। बच्चों को, छोटे बच्चों को खास करके खांसी, जुकाम, सर्दी अक्सर हो जाता है और बदलते मौसम के साथ तो और भी ज्यादा होता है। और साल में हर तीसरे महीने मौसम बदलता है, कभी गर्मी आ गई, कभी सर्दी आ गई, कभी बारिश आ गई और जैसे ही मौसम बदलेगा खांसी जुकाम एक आम बात है। बहुत छोटे बच्चे होते हैं, उनको क्या दवाई दें? थोड़ी थोड़ी चीज के लिए डॉक्टर के पास जाना पड़ता है, बार बार डॉक्टर के चक्कर लगाने पड़ते हैं। और क्योंकि बच्चों की इम्यूनिटी थोड़ा वीक होती है। बच्चा जब तक 6 महीने का है, साल का है, तब तक माँ का दूध पीता है, तो माँ क्या खा रही है उसका असर भी उस पर पड़ता है। माँ ने कोई बहुत ठंडी चीज खाई तो बच्चे को सर्दी हो सकती है। माँ ने कोई ऐसी चीज खाई जिससे गैस बनती है तो बच्चे को भी गैस बन जाती है। और वो बच्चा है छोटा सा, बता सकता नहीं, सिर्फ रो सकता है। अगर तो उसे ठंड लगी है और वो रो रहा है तो उसका नाक बंद हो जाएगा। नाक बंद होगा, सांस नहीं आएगी और ज्यादा रोएगा, और जितना रोएगा उसकी नाक और ज्यादा बंद होगी। इसके लिए हमारे टाइम में तो जो दादी नानी जो होती थी नुस्खे बताती थी, और वो अपनी किचन से ही कुछ कुछ चीजें उठा के उनको इसको इसमें मिला दिया, उसको उसमें मिला दिया और नुस्खा बना देती थी और बच्चा ठीक हो जाता था। और ये अगर बीमारी कोई छोटी मोटी है, जैसे हल्की फुल्की खांसी है या जुकाम है या हल्का सा पेट में दर्द, तो देसी नुस्खे जो हैं बहुत काम आते हैं। उनसे प्रॉब्लम एकदम ठीक हो जाती है और बार बार डॉक्टर के चक्कर नहीं लगाने पड़ते हैं। बच्चों को हम एंटीबायोटिक से बचा सकते हैं। तो आज मैं कुछ ऐसे ही नुस्खों की बात करूंगी जिसको अभी हम बनाएंगे। मैं प्रिपेयर नहीं कर रही हूँ, मैं आपको बता रही हूँ कि इसको किसमें मिलाने से क्या फायदा होगा और उसको किस तरीके से हमें यूज करना है। और एक बार अगर ये ट्रिक्स पता चल जाए तो बहुत आराम हो जाता है। और ये न्यू बॉर्न बेबी से लेके 13-14 ईयर तक के बच्चों के काम आती है। ये जो ट्रिक्स हैं बहुत बहुत फायदा करती हैं, बच्चों को दवाइयों से बचाती हैं, बच्चों को बार बार हॉस्पिटल के चक्कर लगाने से बचाती है। क्योंकि जब हमें पता है कि क्या करना है, हम तुरंत जैसे ही हमें थोड़ा सा आसार नजर आते हैं फटाफट ये चीज दे दी और बच्चा ठीक हो गया। अगर कोई बीमारी बढ़ी है तब तो डॉक्टर के पास जाना ही पड़ेगा। अदरवाइज ये हल्की फुल्की जो बीमारी है इनको शुरू में ही देसी नुस्खे से ठीक किया जा सकता है, ताकि बीमारी बढ़े नहीं, बच्चा ठीक रहे, तंदुरुस्त रहे और खुश रहे। तो चलिए मैं एक एक करके आपको रेमेडीज बताती हूँ। 4-5 रेमेडीज हैं। अगर इनको अपना लेते हैं तो सीजनल एलर्जी से बच्चों को बचा सकते हैं। ये इन्फेंट से लेके 3 साल के बच्चे तक, 10 साल के बच्चे तक, 13 साल के बच्चे तक, वहाँ तक सभी बच्चों के लिए बहुत कामगार रेमेडीज़ हैं जो कफ, कोल्ड और इवन निमोनिया से भी बचा सकती हैं। और ये हमारी किचन से ही है। देखिए किचन के मसाले मैं आपको दिखा रही हूँ। ये काली मिर्च है पिसी हुई, हींग है पिसी हुई। मैं इनको पीस के रख लेती हूँ ताकि जब ज़रूरत हो तो फटाफट काम आ जाए। सौंफ है, अजवाइन है, साथ में लौंग है। तो कहने का मतलब ये है कि सारे के सारे मसाले लगभग सभी के घरों में होते हैं। और ये सारे मसाले अगर हमें सही पता हो कि किसको किसके साथ मिला के यूज़ करना है तो फ़ायदेमंद होंगे। सरसों का तेल है, तिल का तेल है, लहसुन है। ये इन सब में मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ बहुत ज़्यादा होती हैं और कफ कोल्ड के लिए तो बहुत ही अच्छे हैं। ये बड़े वाला लहसुन नहीं लेना है, छोटा लेना है, जिसको देसी लहसुन बोलते हैं वो लेना है। हाइब्रिड नहीं लेना, हम लोग इसको चाइनीज़ लहसुन बोलते हैं, ये नहीं लेना। छोटे वाला लेना है जिसकी कलियां छोटी छोटी होती हैं। उसकी मेडिसिनल वैल्यूज़ ज़्यादा होती है, उसकी खुशबू भी ज़्यादा होती है। ये देखिए इतना मोटा वाला आपने नहीं लेना है। तो चलिए अब एक एक करके नुस्खे बनाने शुरू करते हैं। सबसे पहला नुस्खा जो मैंने बनाया है वो अजवाइन का है। ये करीब 150 ग्राम अजवाइन लेके उसको तवे पे हल्का सा सेक लें। ज़्यादा काला करने की जरूरत नहीं, हल्का ब्राउन करें। अब कपड़े का एक पाउच बना लें, किसी भी कॉटन के कपड़े का, जो 4x2 का 4x2.5 का एक पाउच बन जाएगा। कपड़े को 3 साइड से सील लें और अजवाइन डाल देने के बाद चौथी साइड को भी सील लें। तो इस तरीके से ये आपकी अजवाइन का एक पाउच बन के तैयार हो जाएगा। इस पाउच को बच्चे की चेस्ट पर रखें जिस टाइम वो सो रहा होगा, और शर्ट के नीचे रखना है, हल्का गर्म करके रखना है। और जब दूसरी बार आप इसको रखेंगे तो हाथ से इसको मसल दें ताकि उसकी खुशबू जो है वो दोबारा से आनी शुरू हो जाए और इसकी खुशबू से नाक खुल जाएगा, सांस लेने में आसानी होगी। सेकेंड रेमेडी हमने बनाई है सेसमे ऑयल से। तिल का तेल लेना है, 10-12 क्लव्स यानी लौंग लेनी है और एक नटमेग यानी कि जायफल लेना है। क्लव्स को और जायफल को
मोटा मोटा कूट लेना है। कूटने के बाद इनको तिल के तेल में डुबो के रख दें, इन्फ्यूज़ करके रख दें, और जब ज़रूरत हो ये तेल लिया बच्चे की चेस्ट पर लगाना है, हथेलियों में लगाना है और पैर के तलवे में लगाना है। इससे एक बच्चे को एक गर्मी मिलेगी और उसकी नाक खुल जाएगी, सर्दी जुकाम ठीक हो जाएगा। तीसरी रेमेडी हमने बनाई है लहसुन से और अजवाइन, सरसों का तेल, 3 चीज़ मिला के बनाई है। लहसुन के 5-6 कली लेके बारीक काट लें, उसके साथ में 20 ग्राम अजवाइन लें और सरसों का तेल गरम करके उसके अंदर इनको डाल दें और डालते ही गैस को बंद कर दें। जब वो तेल ठंडा हो जाएगा तो इसको भी वैसे ही लगाना है बच्चे की चेस्ट पर, हथेलियों में और पैर के तलवों में। ये भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। चौथा नुस्खा यानी कि 4th रेमेडी है लहसुन से। अब ये बड़ी मज़ेदार रेमेडी है। आप धागे में पिरो के लहसुन का एक हार जैसा बना लें और इस तरीके से सुई से गोंद के एक कली को और ये बच्चे के गले में बांध दें। इन्फेंट के गले में भी बांध सकते हैं इसको, और इसकी जो स्मेल होगी उससे नाक खुल जाएगा। रेमेडी में हमने लिया है मस्टर्ड ऑयल और हींग, सरसों का तेल और हींग, इसको भी इन्फ्यूज़ करके रखना है ताकि जब ज़रूरत पड़े तभी इसको यूज़ किया जा सके, काम में लाया जा सकते। आप एक बॉटल में भर के रख लें और जब चाहिए तब बच्चे की हथेली पर, चेस्ट पर और तलवों में मसल दें। सर्दी, खांसी, जुकाम, निमोनिया, इससे सारी चीज़ें ठीक हो सकती हैं और बच्चे को एंटीबायोटिक्स से बचाया जा सकता है। बच्चे को बार बार हॉस्पिटल के चक्कर लगाने से बचाया जा सकता है। तो ये थे कुछ एक दादी माँ के नुस्खे, नानी माँ के नुस्खे, जिनसे आप अपने बच्चों को छोटी मोटी बीमारियां, खांसी, जुकाम, एलर्जी जैसी बीमारियां, पेट दर्द जैसी बीमारियां, उनसे बचा सकते हैं। जैसे एक मैं छोटा सा एग्जांपल अगर दूं, मान लो बच्चा बहुत छोटा है, जो कि 1 साल तक का बच्चा है, 1 महीने से लेके 1 साल तक का, उसके पेट में दर्द है, वो आपको नहीं बता पा रहा है, लेकिन रो रहा है, बहुत रो रहा है। तो ऐसे में क्या करें, एक पानी में थोड़ी सी हींग घोलें, रुई में लें और उसके बेली बटन के चारों तरफ, बेली बटन पर नहीं, बेली बटन के चारों तरफ हींग का पानी लगा दें। थोड़ी देर में बच्चा ठीक हो जाएगा, उसकी गैस रिलीज हो जाएगी, बच्चा ठीक हो जाएगा। या फिर आप कर सकते हैं कि आप बच्चे को आराम से गोदी में उठाया और अपने थाइस के ऊपर उसको ऐसे लिटा दिया। मान लो ये आपकी थाइस है, इसके ऊपर ऐसे लिटा दिया, बच्चे का सिर यहाँ है और पैर यहाँ है। तो जब उसका पेट ऐसे यहाँ पर आपकी स्किन से टच होके दबेगा, गैस रिलीज हो जाएगी और बच्चा ठीक हो जाएगा। तो देखिए कितनी आसान सी चीजें, आप इन्हें अपनाइए, इनसे बहुत फायदा होने वाला है। बहुत मामूली से नुस्खे हैं लेकिन बहुत कारगर। मैं जल्दी आपसे फिर मिलूंगी कुछ और नुस्खे लेकर। तब तक के लिए मेरे साथ बने रहिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।